इस चिड़िया का आईक्यू लेवल तो आइंस्टाइन से भी 10 गुना तेज है। वो इसलिए क्योंकि ये अपने शिकार को बेवकूफ बनाकर खा जाती है। वो कैसे, ये जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। आपने देखा होगा कि जब बारिश होती है तो ये केचुए जमीन से बाहर आ जाते हैं, क्योंकि जब बारिश होती है तो जमीन वाइब्रेट करने लगती है और केचुओं को पता चल जाता है कि ऊपर बारिश हो रही है और ये बाहर आ जाते हैं। और इसी चीज को देखते हुए इस बर्ड ने दिमाग लगाया कि केचुए सिर्फ जमीन वाइब्रेट होने से बाहर आते हैं, तो ये अपने पैरों से जोर जोर से जमीन को हिलाने लगते हैं, जिससे केचुओं को लगता है कि ऊपर बारिश हो रही है और इनका बाहर आने का टाइम हो चुका है। लेकिन ये तो लंच टाइम होता है। अगर आप अमेजिंग जानवर फोर्सा के बारे में जानना चाहते हैं तो रिलेटिव वीडियो पर क्लिक करें।